अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफीरा। मैं हूँ तहसीन। और आप देख रहे हैं अफीरा अफीरा तहसीन तहसीन रिएक्शन। वर्ल्ड बिगेस्ट एयरपोर्ट ओपन्स इस्तांबुल एयरपोर्ट, मतलब कि इस्तांबुल का एयरपोर्ट दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट इसमें जो खुल गया है, और उसके बारे में हमें रिएक्शन के लिए लिंक मौसूल हुआ है। हम लोग बहुत हैरान हुए कि इस्तांबुल का एयरपोर्ट दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कहलाता है। तो फौरन देखते हैं इस वीडियो में क्या क्या दिखाया गया। लेकिन चलाने से पहले जो लोग नए आए हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। और अगर आपको रिएक्शन पसंद आया, इसको लाइक भी करें और शेयर भी कर लें। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। चले फौरन देखते हैं कि इस वीडियो में क्या क्या दिखाया गया। वर्ल्ड बिगेस्ट एयरपोर्ट, ओह, वाह, कितने ज्यादा लगेंगे आगे। लार्जेस्ट पैसेंजर टर्मिनल बिल्डिंग, 1.4 मिलियन स्क्वायर मीटर्स। ओह, ये वो है ना, वो सारे एयर ट्रैफिक। यस, 5000 मीटर, 90 मीटर। ओ, काफी बड़ा बनाया है, ऊंचा। हाँ, 35 किलोमीटर फ्रॉम इस्तांबुल सिटी, 35 किलोमीटर दूर है। हाँ, बाहर होना चाहिए ना सिटी से। सेवन टर्मिनल एंट्री गेट्स, वाओ, रश नहीं पड़ेगा। रश तो फिर भी बहुत होगा, ताकि शेयर बिजनेस क्लास एंट्रेंस। अच्छा, IST English. Oh, welcome yeah. to the new Istanbul airport. In just 2 days, this new airport is going to be fully operational for all flights in and out of Istanbul. And so then ask opening. This is the world's large single roof airport building. It took only just 42 months to complete. What a marvel. 42 months. So I want now to give you guys a little tour at the airport. Let's go. Let's go. Oh. Wow. Wow. Kitne khoobsurat iske roofs, kitne achhe banaye hain. और बाहर से भी काफी लाइट ली हुई है। हाँ। मुझे लग रहा है चेक इन काउंटर्स देखो, 566 चेक इन काउंटर्स। ओ, मैं वही कह रही हूँ ना, ज्यादा रश ही नहीं पड़ेगा। और फिर पूरी दुनिया से फ्लाइट्स आती हैं वहाँ पे, बहुत बाकी बहुत डोमेस्टिक है, इंटरनेशनल चल रहे हैं, इंटरनेशनल इकोनॉमी, फैमिली चेक इन, वाह, सेल्फ चेक इन। अच्छा, सेल्फ चेक इन भी कर सकते हैं। हाँ, कि अगर कुछ अगर आपके पास सब चीजें हैं तो। How often you see an airport totally empty? How often you see all the checking desks is totally clean, empty, like tidy like this? The new airport is waiting for this passenger. So here I found Stefan here. Stefan, I want to ask you, what's the capacity plan for this big airport terminal here? So we will open with 90 million passengers and we are going up to 200 million passengers per year. 200 million passengers 200 million passengers per year. Massive. The biggest beautiful airport in the world. Biggest dream. Airport. How many runways are they planning to have here? So we start with 2 and it will go up to 6 runways. From 2 to 6 runways, yeah. Chain I think the travel in and out of Istanbul is going to be a huge improvement in 2 days' time. Abhi 2 taiyar hain, baki 6 tak karne hain, business class. Wow. लाइट सिस्टम कितना खूबसूरत, छन छन की लाइट जा रही है, ताकि शेड लाइन जो बिजनेस क्लास चेक इन। अच्छा, एरिया, ये सारा उनका एरिया है बिजनेस क्लास का। This is really nice. You can sit down and check in. I think this is a little bit above business class. Maybe this is even closer to first class. Hi. Check in करते हुए आप बैठ सकते हैं। You can experience our check in area and then you can go down. Customer experience official line. And then go to our experience in business lounge. You're saying it's here, go straight to passenger control, security, and then go straight to the lounge. Yes. Business class lounge. Seamless travel should be. Yeah. 5 to 7 minutes. What I like about here, it shows you the time walking to each gate. The farthest I've seen is 18 minutes. 18 minutes walk. And then if you're lucky, your gate is closer, 5 minutes or 7 minutes walk. Yes. ये छोटी इसमें जाना, कार्ड में जाना पड़ता है, बहुत लंबा सफर होता है। ब्यूटीफुल, खूबसूरत बनाया है इनके ऊपर। वाह,
काफी बड़ा है, बहुत बड़ा है, काफी नहीं. It took over 3 minutes from one end to the other end. Serious airport exercise if you want to walk. Yes, मैं भी ये सोच रही थी कि वहाँ पे जो उनके employees होंगे उनको वो तो नहीं, वो तो हर सेक्शन के अलग अलग होंगे. हाँ, तो उनके एक एम्प्लॉय वहां से यहाँ जाने लग गया, वो तो बेचारा रस्ते में मर जाएगा. वाओ, 143 पैसेंजर बोर्डिंग ब्रिज. ओ वही तो मैं आपको कह रही थी, 143 उन्होंने ऐसे बोर्डिंग ब्रिज जो बने हैं सारे. हाँ, वो 143 है. जो देखे कैसे बनाए, 371 एयरक्राफ्ट पार्किंग. वाओ, ब्यूटीफुल, पूरी दुनिया बस गई है. 19 million passengers in phase 1. ये रनवे है, इनके रनवे के बताया हुआ कितने लंबे हैं, तो हर किस्म के जहाज उतर सकते हैं. मैसिव प्रोजेक्ट, इन्वेस्टमेंट कॉस्ट 10.2 बिलियन यूरो. Let's explore more once the airport full open after 6th April. Sanctuary. Subscribe Sanctuary. बहुत ही अच्छा, बहुत ही मैसिव एयरपोर्ट है. हाँ. और इतना ज्यादा इसमें कैपेसिटी है, वाकई में दुनिया का नंबर वन पे आएगा. इतना बड़ा एयरपोर्ट तो कोई भी नहीं है. क्यों फिर? बिल्कुल. और इतना ज्यादा उन्होंने कहा है कि अभी उन्होंने दो टर्मिनल्स खोले. हाँ, अभी दो टर्मिनल्स नहीं खोले, अभी सिर्फ दो रनवे. सॉरी, ओपन हो जाएंगे. लेकिन आप ये देखेंगे एंट्रेंस ये वहाँ पे उन्होंने सारा दिखाया, उन्होंने अभी बिजनेस क्लास दिखाई सारी. और उन्होंने एक जगह से दूसरी जगह जाने में कितना टाइम लग रहा था, हालांकि वो गाड़ी पे थे. और ओवरऑल बहुत ही खूबसूरत उनकी लाइटिंग, उनकी सीटिंग एरियाज, उनकी हर चीज बहुत अच्छी लग रही थी. उनके मैनेजमेंट सिस्टम, उन्होंने हर चीज के लिए अलग अलग किया हुआ सेक्शंस. और वहाँ पे मेरा नहीं ख्याल के रश लगेगा, क्योंकि जितना ज्यादा बड़ा एयरपोर्ट बनेगा उतना ज्यादा ही वहाँ पे फ्लाइट्स होंगी, उतना ज्यादा बिजी एयरपोर्ट होगा. तो पूरी दुनिया से वहाँ फ्लाइट्स आएंगी. लेकिन उसके साथ साथ आप ये देखें, उन्होंने हर चीज के लिए मैनेज करने के लिए परफेक्ट उन्होंने उसको किया है कि बाद में उन्होंने किसी चीज की इजाफी जरूरत ना पड़ सके. तो बहुत ही अच्छा था, बहुत ही अच्छा एयरपोर्ट है, बहुत खूबसूरत है, लाइटिंग सिस्टम बहुत अच्छा है. और उसमें जो जितने भी चीजें हैं, बेसिकली ये पूरी दुनिया में से जितने मर्जी टूरिस्ट आ जाए, ट्रांजिट फ्लाइट्स आ जाएं, कोई भी हो, इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा. हाँ. और ये जो इनका जो पूरे साल का जितने मिलियंस का इन्होंने बताया पैसेंजर्स का, ये बहुत बड़ा टारगेट है. हाँ. तो बहुत ही बिजी एयरपोर्ट होने वाला ही है. और हमें तो बहुत खुशी हुई देख के कि इस्तांबुल में ऐसा एयरपोर्ट भी है. थैंक यू सो मच जिन्होंने हमसे लिंक शेयर किया. इसका ओरिजिनल लिंक डिस्क्रिप्शन में है. इनको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, उनके साथ साथ हमें भी लाइक करते सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहा करें. इसी अच्छी वीडियो के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं. नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी. तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपने घरों में महफूज रहिएगा. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़.